नमस्कार दोस्तों, किशोटेक सपोर्ट चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है फ्रेंड्स। दोस्तों, आज का टॉपिक है हमारे पास सेंसुई कंपनी का CRT टीवी रिपेयर होने को आया है, जो कि उसमें नो ऑडियो प्रॉब्लम है। पिक्चर सही है लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है। फ्रेंड्स, ये फॉल्ट बहुत ही जानने लायक है, क्योंकि नो ऑडियो फॉल्ट में कई तरह का फॉल्ट आता है। मेन IC भी ख़राब रहता है, ऑडियो IC भी ख़राब रहता है, आउटपुट IC में प्रॉब्लम रहता है, इनपुट में होता है, प्राइमरी सेक्शन में होता है, और पावर सप्लाई का भी फॉल्ट रहता है। तो आइए चलिए देखते हैं इस टीवी में क्या फॉल्ट है। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सिखाऊंगा फ्रेंड्स, तो वीडियो को अंत तक देखना फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना फ्रेंड्स। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू फ्रेंड्स। तो फ्रेंड देख सकते हो आप, ये एक सेंसुई कंपनी का CRT टीवी है। तो इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है फ्रेंड्स। ये इसका मदरबोर्ड है और काफ़ी पुराना है, डस्ट भी इतना है, आप देख सकते हो। ये बहुत ही पॉपुलर किट है फ्रेंड्स। स्टार्टिंग में जब भी नया सेंसुई वीडियोकॉन अकाई का जो मॉडल आया हुआ है, उसमें यही किट यूज़ होता था। आजकल तो नया आ रहा है, लेकिन ये किट बहुत ही पॉपुलर किट है। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या फॉल्ट है फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहिए। तो फ्रेंड्स देख सकते हो कि इसको हमने खोल के रखा है। तो पहले हम लोग क्या करेंगे कि इसकी बेसिक सप्लाई चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप। ये हमारी EST सप्लाई है 110 की, ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आ रही है। और सेकंड सप्लाई हमारी ड्राइवर ट्रांसफार्मर की सप्लाई रहती है, जो कि ड्राइवर में ये सप्लाई जाती है। यह 26 वोल्ट परफेक्ट आ रहा है। और फिर नेक्स्ट सप्लाई हमारी 5 वोल्ट 8 वोल्ट को रन करने के लिए 12 वोल्ट चाहिए, जो कि ये भी परफेक्ट आ रहा है। और फिर ये साउंड सेक्शन की सप्लाई है, जो कि 16.4 वोल्ट की सप्लाई है आ रही है, आप देख सकते हो फ्रेंड। अभी हमारा साउंड का फॉल्ट है, तो हम लोग साउंड पे सप्लाई डायरेक्ट ही चेक करेंगे कि हमारा साउंड पे सप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ये भी हमारा सही है। यहाँ पे भी बिल्कुल सही आ रही है सप्लाई, आप देख सकते हो। और आउटपुट का हमारा दोनों सिरा सही है, दोनों पे सेम सप्लाई आ रही है। आउटपुट सेक्शन भी हमारा सही दिखा रहा है। पहले हम लोग ये म्यूट का ट्रांजिस्टर चेक करेंगे, फिर पता चलेगा हमारा आगे का फॉल्ट क्या है फ्रेंड्स। बाकी तो ये हमारी 5 वोल्ट सप्लाई ये बिल्कुल परफेक्ट है। और ये 9 वोल्ट की IC है, यहाँ पे रेगुलेटर है 8 वोल्ट की, सॉरी। तो ये भी 8 वोल्ट बिल्कुल परफेक्ट तरीके से हमारा आ रहा है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स हमने म्यूट ट्रांजिस्टर भी चेक किया, IC भी ओके है, सप्लाई भी ओके है। लेकिन इस फॉल्ट में हमने बहुत बार ये जो हमारी 12 वोल्ट की सप्लाई आती है, हालांकि मीटर में 12 वोल्ट ही सही दिखाती है, लेकिन अगर 12 वोल्ट को कैपेसिटर हम चेंज कर देंगे तो हमारा आवाज़ बिल्कुल से सही आएगा। ये 12 वोल्ट का कैपेसिटर है, और हमने यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये 12 वोल्ट की सप्लाई है, ये वाली। हमने इस कैपेसिटर को चेंज कर दिया है, 1000 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट का कैपेसिटर हमने चेंज कर दिया है। बाकी इसमें हमको कोई फॉल्ट नज़र नहीं आया। तो अभी चेक करेंगे कि इस कैपेसिटर को लगाने के बाद हमारी सप्लाई कितनी बन रही है और हमारा आवाज़ आ रहा है कि
नहीं आ रहा है फ्रेंड्स, क्योंकि आईसीबी हमारा ख़राब नहीं है। आउटपुट सेक्शन बिल्कुल सही तरह से काम कर रहा है फ्रेंड्स। और म्यूट का ट्रांजिस्टर चेक कर लिया हमने, यहाँ आउटपुट वोल्टेज भी चेक कर लिया। और यहाँ पे जो हमारा प्रोटेक्शन का जो जेनर ड्राइव लगता है वो तो है नहीं फ़िलहाल, नहीं तो हम लोग ये भी चेक कर लेते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स हमने किट को पूरी तरह से चेक वगैरह सब डाल दिया है। इसमें एक भी फॉल्ट रहता है आवाज़ हमारा। यहाँ पे जो ये ऑडियो सॉकेट लगता है, इसका जो लूज कॉन्टैक्ट या तो फिर जंग लगने के बाद इस सॉकेट में भी अगर जंग लग जाते हैं तो भी ऑडियो नहीं आता है, कभी कभी वीडियो भी नहीं आता है। तो इस सॉकेट का जो दो सिरा है उसको डायरेक्ट करके भी आप देख लेते हैं। हालांकि इसमें ये बिल्कुल सही है। हमारा फॉल्ट जो था वो ये कैपेसिटर का था। तो अभी हम लोग आपको दिखाएंगे कि हमारा इसमें आवाज़ आया या नहीं आया फ्रेंड्स। पहले हम लोग ऑडियो वीडियो को ने पिन को सभी तरह से लगा दिया है। ये हमने चालू किया और यहाँ पे हमारा एलईडी जल चुका है और ये स्टैंड बाई लाइट भी चलेगी, यानी कि ये स्टैंड बाई बिल्कुल सही हो गया है। और ये हमारा आप देख सकते हो कि हमारा आवाज़ बिल्कुल सही तरह से आ चुका है। आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ तो है मेरे दिमाग में, वार भी है और हथियार भी है। तो फ्रेंड्स आप भी इसी तरह से रिपेयर कर सकते हो फ्रेंड्स, क्योंकि ऑडियो ना आने की वजह है बहुत से सारा होता है। कभी कभी म्यूट का ट्रांजिस्टर ख़राब होता है, कभी कभी आउटपुट आईसी या ख़राब भी होती है। और कभी कभी ये हमारा जैसा कि अभी आया ये 12 वोल्ट की सप्लाई का कैपेसिटर चेंज करने से भी हमारा फॉल्ट बिल्कुल सही तरह से हो जाता है। तो इसमें कुछ था नहीं फ्रेंड्स, क्योंकि फॉल्ट कुछ इतना है नहीं, लेकिन अगर जो जानते हैं उसके लिए ठीक है, लेकिन जो नहीं जानते हैं उसके लिए ये बहुत ही ये फ़ायदेमंद रहेगा फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो यही थी। वीडियो देखने के लिए खूब खूब धन्यवाद फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच। मिस्टर पांडे आप कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हैं। हमें मिस्टर लूथरा को बर्बादी देनी, ना कि मेरी बहन को बुरी आदत है। हमारा आ चुका है और यहाँ से हम लोग सेटअप बॉक्स सही आ गया। तो वीडियो देखने के लिए खूब खूब धन्यवाद फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच।